तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके आपके चैनल शिक्षा नीति में। दोस्तों, एक नई अपडेट निकल के आ रही है जो कि बिहार कर्मचारी चयन आयोग द्वारा प्रथम इंटर स्तरीय परीक्षा का जो अपडेट है उसमें अभी टाइपिंग टेस्ट नहीं होने वाली है दोस्तों। अभी लंबा टाइम इसमें लगेगा। ये टाइपिंग टेस्ट जो है आपको काफ़ी लंबा खींचेगी। और अभी क्योंकि अभी इसका जो है टेंडर निकला था, वो टेंडर अभी फिल नहीं हुआ है। एक टेंडर फिल हुआ, उसको निरस्त कर दिया गया, और दूसरा फिल हुआ तो उसका बिडिंग प्रोसेस सही नहीं था। तो मतलब दोनों का दोनों जो भी कंपनी आई थी उन दोनों का टेंडर रद्द कर दिया गया। तो अब आगे क्या है, कब तक होगी टाइपिंग, इसके बारे में हम जानकारी पूरा हासिल करेंगे। एक पीडीएफ जो वेबसाइट पे आई है उस पीडीएफ के माध्यम से हम इसका अपडेट लेंगे। तो चलिए देखते हैं वो क्या है उस पीडीएफ में। दोस्तों, आप देख सकते हैं कि इसमें जो है ये आज 26/3/2021 को जो अपडेट आई है इसमें आप देख सकते हैं कि ये रहा 7/4/2021 को तक इसका जो है टेंडर के लिए आवेदन लिया जाएगा। अब इस आवेदन को 7/4/2021 तक, तो इसका कम से कम 15/4 तक तो इसका बिड फाइनल ही होगा दोस्तों। अगर 15/4 तक इसका बिडिंग फाइनल होती है तो आप समझ सकते हैं कि इसका आगे क्या प्रोसेस रहेगा। इससे पहले आप देख सकते हैं कि पहला जो है, इससे पहले जो इसका बिडिंग निकला था उसमें वो 23/3 को निकला था, और 23/3 से को निकल के इसको जो है इसका डेट जो है ये 31/3 तक दिया गया। उसके बाद उससे पहले भी एक आया था डेट, उसमें आप देख सकते हैं कि 15/3 को निकला था, और 15/3 को निकल के ये जो 23/3 तक इसका डेट दिया गया। कहने का मतलब कि आयोग बार बार इसका टाइम बढ़ा रही है, और इसका बिडिंग का कोई अच्छा सा ना टेंडर दे रही है ना कुछ। तो अब आगे जो है इसका फ़िलहाल कोई चांस नहीं लगता। कम से कम जो है इसको आप 15 अप्रैल तक, अगर 7 के बाद भी डेट नहीं बढ़ाती है तो ये 15 अप्रैल तक इसका डेट जाएगा वो बिडिंग पूरा करने में ही। और उसके बाद जो है